जय हिंद दोस्तों, स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल रेसर एम के पटेल में। तो कैसे हैं आप लोग? मेरे ख्याल से ठीक ही होंगे और ठीक ही रहिए ताकि अपने भाई को ढेर सारा प्यार जो देना है। तो आज बात करने वाले हैं रनिंग के बाद क्या क्या आपको एक्सरसाइज करनी है जिससे कि आपकी बॉडी जो है वो खुल सके। ठीक है, तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, रनिंग करने के बाद आपकी बॉडी जो है वो पूरी तरह से गर्म हो जाती है और उसके बाद आपको एक्सरसाइज करना है। वो पहले नंबर का है रोप लगाना है। इस तरह से ये देख सकते हैं, आपको इस तरह से रोप लगाना है। कम से कम 50 से 100 बार रोप लगाते रहना है पहले नंबर पे। ठीक है, कम से कम 4 से 5 मिनट आपको लगातार लगाते रहना है। दूसरे नंबर की जो एक्सरसाइज है आपको इस तरह से लगाना है। ठीक, कंटिन्यू उसी तरह 4 से 5 मिनट। Didn't even get to cross. अब तीसरे नंबर की एक्सरसाइज करेंगे आपकी थाई को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। दोस्तों चलिए आइए शुरू करते हैं इस तरह से। No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who. तो दोस्तों, ये वाली जो एक्सरसाइज है आपको लगातार रनिंग के बाद लगातार आपको करनी है, जिससे कि आपकी लेग जो है बहुत ही स्ट्रांग हो सकती है। आपको रनिंग करने में बहुत ही आसानी होगी। तो ये जो एक्सरसाइज है उसे लगातार करना है आपको। ठीक है, अब करते हैं चौथे नंबर के एक्सरसाइज। दोस्तों, आपको पुशअप लगाना है। ठीक है, अब पुशअप किस तरह से लगाना है मैं आपको बताता हूँ। इस तरह से समतल जमीन पे आपको रख लेना है, दोनों हाथ को दोनों कंधे के। ठीक, I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. ये जो एक्सरसाइज है पुशअप, इसे आपको लगातार रनिंग करने के बाद कंटिन्यू करना है। दोस्तों, इससे आपकी बॉडी जो है स्ट्रांग बनती है और दूसरी बात ये कि आपकी सांस की जो समस्या रहती है इससे ठीक होती है। ठीक है, तो इसे आपको लगातार करते रहना है। करने वाले हैं 5वें नंबर के एक्सरसाइज दोस्तों। ठीक है, तो चलिए ये शुरू करते हैं। Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. तो जिनका फैट बहुत ही अधिक है वो एक्सरसाइज को जरूर करें। अब करने वाले हैं 6वें नंबर के एक्सरसाइज दोस्तों। ठीक है, चलिए ये शुरू करते हैं। देख सकते हैं इस तरह समतल जमीन पे आपको दोनों हाथों को कंधों के ठीक सीधे में रख लेना है और इस तरह से करना है। कंटिन्यू 4 से 5 मिनट लगातार आपको करना है। अब करेंगे लास्ट एक्सरसाइज दोस्तों, 7वां एक्सरसाइज जो है आपकी हाइट के लिए भी बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, आपको कंटिन्यू रनिंग के बाद इस एक्सरसाइज को करना है जो हम करने वाले हैं। तो बताते हैं किस तरह से करना है। ठीक है, इस तरह से हो जाना है। इस एक्सरसाइज से आपकी हाइट जो रुकी हुई है, हाइट की ग्रोथ, वो आप बहुत ही जल्दी गेन कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी हाइट आपकी जो है वो बढ़ सकती है। तो इस एक्सरसाइज को आप लगातार कंटिन्यू 1 मंथली तक जरूर करें दोस्तों। ये वो 7 एक्सरसाइज है दोस्तों जिसको आपको कंटिन्यू रनिंग के बाद करनी है, जिससे कि आपको बेनिफिट मिल सके। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारे न्यू अपडेट आने पर आप तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।